अरे यार, इसके जैसा अगर इंसान हो तो लाइफ में कोई भी समस्या बिल्कुल भी ना आए। दरअसल ये एक गांव में रहता है और इसका दोस्त नदी के दूसरी तरफ एक हॉस्पिटल में भर्ती होता है। तो ये उसको देखने के लिए जाने की सोचता है, मगर कोई भी नाव नहीं थी। तभी इसको कुछ लकड़ियां दिखी तो इसने सोचा क्यों ना खुद से ही एक नाव बनाई जाए। तो ये दोनों दोस्त मिलकर एक नाव बनाने लगते हैं। क्या इन लोगों की मेहनत रंग लाएगी या नहीं, उसे देखने से पहले तुम कितना भी कमा लेना पर कभी उस बाप के पसीने का कर्ज कभी नहीं उतार पाओगे। उस बाप के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में ये वाला इमोजी भर देना। और ये क्या, इसने तो वास्तव में इतनी मस्त नाव बनाकर तैयार कर दी।